हेलो दोस्तों, स्वागत है आपके अपने इस यूट्यूब चैनल केयर फार्मा में एक बार फिर से। दोस्तों हम लोगों को पता है कि खान सर को दोस्तों अचानक से डिहाइड्रेशन का प्रॉब्लम हो गया है और साथ ही साथ दोस्तों लंग में इन्फेक्शन के साथ साथ खांसी की प्रॉब्लम हो गई है, जो दोस्तों बैक्टीरियल इन्फेक्शन के कारण हो जाती है। तो दोस्तों उनको अस्पताल में क्या ट्रीटमेंट कर दिया गया है, जिनके कारण दोस्तों 2 से 3 दिन में ही उनकी जो दोस्तों खांसी है वो तुरंत ठीक हो गई है। तो दोस्तों आज मैं उसी एक सिरप के बारे में बात करने वाला हूं, जो दोस्तों उनको दी जा रही थी और उनका दोस्तों खांसी है वो तुरंत ठीक हो गया है। तो दोस्तों इस सिरप का नाम है आपका दोस्तों टस्क्यू डी सिरप। अगर इस सिरप को दोस्तों कोई भी व्यक्ति पीते हैं तो उनका जो दोस्तों खांसी है वो बहुत ही जल्द ठीक हो जाएगा। दोस्तों खान सर को यही खांसी दी सिरप दी गई थी, जिसके कारण दोस्तों उनका खांसी है बहुत जल्द रिकवर हो गया है। यह जो सिरप है दोस्तों आपको टोटल 100 ml दोस्तों मिलता है और जिसकी कीमत दोस्तों 99 रुपीज़ है। दोस्तों यह जो सिरप है वो बच्चे भी पी सकते हैं, बड़े भी पी सकते हैं, बस उनका दोस्तों देने का जो क्वांटिटी है वो अलग अलग है। जैसे अगर दोस्तों कोई बच्चे अगर पीते हैं तो उनको इस ढक्कन से दोस्तों उनको है सो आधे ढक्कन देना है, जिसमें लिखा हुआ रहेगा दोस्तों 5 ml या 10 ml या 2 ml लिखा हुआ रहेगा। तो जो बच्चे हैं दोस्तों उनको है सो 5 ml देना है और जो दोस्तों यंग हैं उनको दोस्तों पूरा 10 ml यानी कि एक ढक्कन पूरा देना है, या फिर दोस्तों 10 ml में 2 ढक्कन होगा तो वो पूरा देना है। और इस सिरप के पीने के बाद दोस्तों आपको है सो पानी नहीं पीना है कम से कम 15 मिनट तक। और इस सिरप को दोस्तों आपको दिन में टोटल 3 बार पीना है, अगर आपकी खांसी ज़्यादा है तो। अगर कम है तो आप दोस्तों सुबह और शाम पीना है, अगर ज़्यादा है दोस्तों तो 3 टाइम सुबह, दोपहर और शाम में पीना है। और इससे दोस्तों आपकी खांसी है वो तुरंत ठीक हो जाएगी। तो दोस्तों ये थी एक टस्क्यू डी सिरप के बारे में जानकारी जो खान सर को दी जा रही थी। तो अगर वीडियो में दी हुई जानकारी हमारी अच्छी लगी होगी तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को भी दोस्तों सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ।